उत्तर भारतीय महासंघ मदेरिया वैश्य कांदू फाउंडेशन चौरसिया सेवा समाज पालघर लोकसभा निवडणुकीमध्ये बहुजन विकास आघाडीचे उमेदवार राजेश पाटील यांना भारी मतांनी निवडून आणण्यासाठी उत्तर भारतीय महासंघ यांनी आपला निस्वार्थ समर्थन बहुजन विकास आघाडीला दिला आहे आम्ही आतापर्यंत सगळ्याच समाजाचे ते उत्तरचे असतील दक्षिणचे असतील मध्यचे असतील पूर्वेचे असतील पश्चिमेचे असतील सर्व समाजाला शंभर टक्के प्रश्न कधीही सुटत नाही सगळ्या समाजाचे पण जास्तीत जास्त समस्या कशा सुटतील प्रश्न कसे कमी होतील सर्वच समाजाचे दृष्टीने आम्ही बघतो उत्तर भारतीय समाज नगरपालिका महानगरपालिका आमदार की आमची किंवा लोकसभा लोकांना घर घर फिरायला लागते सपोर्ट मागण्याकरता अशावेळी मी खरोखर नशीबवाला आहे किंवा कोणतं तरी पूर्वजांची पुण्यही असेल का संपूर्ण उत्तर भारतातले म्हणजे ते हिंदू मुस्लिम शीख इसाई जे कोण तिकडे उत्तर भारतातले आहेत संपूर्ण ते सगळ्या धर्माचे लोकं आज इकडे येऊन त्यांचा सपोर्ट पाठिंबा आम्हाला देत आहेत ह्याच्यातच आमचं नशीब आलं जे आजपर्यंत त्यांनी आमच्यावर प्रेम केलं तसंच प्रेम आमचं त्यांच्यावर राहील ज्या पद्धतीने हमारा प्रत्येक निवणुकी मधे सपोर्ट किया है हमें जैबर रहें हाथे देखिए बरबर रहूँ धन्यवाद सत्ता का और बहुजन विकास अघाड़ी का जो कार्य रहा है पिछले सालों से तो हम लोग देखते आए हैं बहुत सारे काम हैं जिसको जुबानी बयान नहीं कर सकते हैं कुछ इंसानियत की बातें हैं वो मैं बताता हूँ जी हमारे उत्तर भारतीय समाज के बहुसंख्य लोग जो यहाँ रह रहे हैं एक समय था नाइन्टी सेवन और खानबे इन्द्याणे दो तो तक तो ये सरकार जो अभी है ये सरकार ने वहाँ से गांधीवरी और मुंबई से झोपड़पट्टी उन्मूलन का एक प्रोग्राम रचाया था और उसमें कब तक तीन लाख झोपड़े तोड़े, तोड़े गए थे विश्वकर्मा जी आप भी उसी मुझे थे? तीन लाख झोपड़े तोड़े, तोड़े गए थे और वहाँ से जो गरीब देवासी भाग रहे थे तो अपा ने हित्र ठाकुर जी ने तहसीलदार को हम पूछ गए थे तहसीलदार ने बोला कि आपका आमदार बोला है कि किसी भी जगह पर कहीं भी कोई गरीब आ रहा है उसको उजाड़ने का नहीं वही नाला सुना इतनी बड़ी बहुसंख्या आबादी उत्तर भारतीयों की जो यहाँ वसई तालुके में रह रही है वो अपादी देन है दूसरी अभी नजदीक की सबसे बड़ी इंसानियत जब इंसानियत खतरे में थी जीने मरने का प्रश्न था यहाँ वसई ताल में तो उत्तर भारतीय के लिए पहली ट्रेन चलाने वाले ही पहली ट्रेन अब्दुल पटेल जी यहाँ खड़े हैं तहसीलदार जी ने फोन किया कि चाचा मेरे को आदेश है कि क्या मैं गोरखपुर भेजने का ट्रेन उसी दिन ट्रेन भेजा और इसके बाद कम से कम दस ट्रेनें भेजी गई यहाँ से ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था जैसे की गई इसके अलावा हर घर में राशन एक प्रतिज्ञा थी अपा के तरफ से कि हर घर में कोई भी भूखा इंसान और कोई भी मरीज भूखा नहीं रहेगा बिगा दवा के नहीं रहेगा हर कोविड सेंटर पर खाना बना के ले जाके पहुँचाना दवा की व्यवस्था राशन कार्ड की दुकान पर राशन मुक्त करवाया और हर घर में जहाँ पर लोग इज्जत समझते थे उनके घर में चोरी से भी राशन पहुँचाया गया है कि आप जिंदा रहो और एक एक जितने लोग जा सके उत्तर प्रदेश की तरफ उनको ट्रेनों से बस से ट्रक से जैसा छोड़ा वैसा छोड़ा इसके बाद जो आबादी बच गई जिसका गांव नहीं था नहीं जा पाया उनको घर घर में खाना खिलाया हमारे चाचा के यहां से और यहां पर जीवदानी मंडी ट्रस्ट के माध्यम से कम से कम बसई तालुके में हर जगह खाने का ये सेंटर चल रहा था कि हर खाना बना के घर, हर घर के में देते थे और आखिर लेके भी जाते थे ये इंसानियत जब खतरे में जी पूरी दुनिया का उस समय मदद करने वाला लोगों को मैंने देखा है इतनी बड़ी बड़ी पुड़िया में दे करके और फोटो खिंचा कर वर्ष भेजते थे कि हमारे अदर पार्टी के नेता और कभी भी शोबाजी नहीं किया हमारे जितेंद्र ठाकुर जी ने कभी भी शोबाजी नहीं किया कि मैं इतना कर रहा हूँ और लेकिन आज वो प्रतिज्ञा पूरा किया इसके लिए एक हमारा लोग का जो दिल है वो एकदम आहराधित है बहुत प्रसन्न है इसके लिए हम लोगों ने आज पूरे समाज के साथ में और अपने महासंघ के माध्यम से हमने खुले आम समर्थन दिया है और तन मन धन से हम अपने कैंडिडेट को जिताएंगे